तो 10th स्टैंडर्ड खत्म, अब 11th स्टैंडर्ड की बारी। अगर आपका एम इंजीनियरिंग, मेडिकल, फार्मेसी या साइंस रिलेटेड कोई कोर्स है तो आमिर सर इंस्टीट्यूट आपके लिए लाए हैं उड़ान बैच। इस बैच में आपको महाराष्ट्र की टॉप फैकल्टीज पढ़ाएंगी। आपके लेक्चर्स स्मार्ट बोर्ड पर कंडक्ट कराए जाएंगे। हर वीक में आपके टेस्ट होंगे। आपके एंट्रेंस के साथ में बोर्ड्स के लिए भी आपको गाइड किया जाएगा। आपका बच्चा वीक हो, एवरेज हो या टॉपर हो, सारे बच्चों पर इक्वली फोकस किया जाएगा और पेरेंट्स की आसानी के लिए इजी इंस्टॉलमेंट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। तो देर किस बात की, अगर आप नीट, जेई, एमएसटी, सीईटी या 11th-12th की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आमिर सर इंस्टीट्यूट को आज ही ज्वाइन करें। हमें बारिश, जाम नाले और कच्ची सड़क के कारण कई इलाकों के लोग हुए परेशान। देखिए देवेरी पाड़ा, जैनबिया और ढोले नगर का हाल। रफीक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है। अधूरी नाला सफाई, अधकचरा तौर पर की गई नाला सफाई अब किस तरह से लगातार हो रही बारिश के कारण भारी पड़ रही है। जगह जगह जल जमाव। कौसा श्रीलंका का देवेरी पाड़ा का इलाका सबसे पहले देखिए किस तरह से यहाँ जल जमाव है। अंडरपास का जो रास्ता है वहां से कितने तेजी से पानी जो है वो जा रहा है, जैसे कोई नहर, कोई एक तालाब जो है वो एक तरफ बहता चला जा रहा है। और ये देवेरी पाड़ा का हाल देखने के बाद हम आपको दिखाएंगे लव यू कौसा सर्कल से, जो अंदर जैनबिया सोसाइटी पड़ती है। इस जैनबिया सोसाइटी से आगे की तरफ रॉयल गार्डन का इलाका है। तो यहाँ से जो नाले गुजरते हैं और जो चेंबर लाइनें हैं सभी जाम है और उसका नतीजा ये है कि जैनबिया सोसाइटी में यहाँ पर पूरा गंदगी का आलम है और पानी भरा हुआ है। नाला किस तरह से जाम है, सब कुछ हम आपको दिखा रहे हैं। फिर आपको दिखाएंगे कौसा रशीद कंपाउंड बॉस्को स्कूल के बाद ढोले नगर, यहाँ पर सड़क है, उसकी एक खबर पहले भी हम आपको दिखा चुके हैं। सड़क बनती नहीं है, इस पर अब गंदगी बनती जा रही है, कीचड़ होता जा रहा है और स्थानीय लोगों के लिए जो है अब इस पर से चलना जो है वो दूभर हो चुका है। तो ऐसी गंदगी, नाला जाम, बारिश का पानी रुकना, सड़क न होना, ऐसी समस्याएं अभी भी पूरी तरह से विकास से लबरेज मुमरा में बाकी है, ऐसा स्थानीय निवासियों का कहना है, हमारा नहीं। ले ले।